मच्छी को फ्राई करके रखी हूँ। बड़ा बड़ा मच्छी लेके आया, बड़ा मच्छी था, एक काटा ही लेके पीस मिलता है। बट जब बहुत बड़ा 5-10 किलो ऐसे वजन की होता है ना, तो ऐसे पीस करके भी मिलता है। तो एक टाइम मतलब एक दिन के लिए लेके आए, इसीलिए कल तो मटन होगा, कल होली है, कल मटन होगा। आज ये मच्छी के रस्सा ही बनेंगे। रस्सा के लिए प्याज दे दूँ, अभी टमाटर मसाला दे के इसको रस्सा बनाना है। माछ और दूसरा कुछ बनाएंगे बाद में, अभी तो फिश पहले बना ले रही हूँ।